Ashwarya Agarwal. He is a qualified chartered accountant and company secretary. He is partner in Mrs. Ashwarya & Company based in Rourkela. Having 5 years of experience in the field of indirect taxation, mainly service tax, central excise and VAT. He has wide range of experience in providing consultancy, drafting of show cause replies and appeals, and also appearing before the tax authority and tribunal. Has an experience of working with a leading indirect tax consultant of India. He is a management committee member of Rourkela branch of EIRC-ICA. Has been selected as a faculty of Indirect Tax Committee, ICI, for GST and appointed as Knowledge Partner of Tally Solution for GST. And lastly, he is a speaker in various professional study circles and seminar and regular contributor to the publication of Rourkela Chamber of Commerce and Industry. With this, I request CA Ashwarya Agarwal to start his session. Thank you, Rui. And since morning, we all have been learning a lot about GST from two of our brilliant speakers, Rohini ji and Sushil ji. So now it is a big challenge for me to keep that expectation alive. A very warm good evening to all the dignitaries and delegates present here. Wish you all a very happy Makar Sankranti. GST, like my topic is input tax credit, returns and matching concept which has been introduced in the GST. So GST एक normal जैसे अगर कोई भी layman से अगर पूछते हैं बाहर कि भैया GST आएगा तो क्या फायदा है अपने को, क्या अच्छा होगा GST आने से, so he has three answers, तीन जवाब normally सबसे मिलता है भैया. एक तो क्या है, सबकी सारी चीजें एकदम simple हो जाएगी, इतने सारे taxes हैं, इतनी चीजें हैं, सबकी एकदम simple हो जाएगा, एक tax रहेगा, एक ही चीज है तो आराम से काम कर पाएंगे. बट सिंस मॉर्निंग जितना रोहिणी जी एंड सुशील जी ने इतना डिलीवरेट किया, समझ तो आई और कितना सिंपल है ये टैक्स. बाकी दूसरा है कि एक ही डिपार्टमेंट जाना पड़ेगा, अभी अलग अलग डिपार्टमेंट जाना पड़ता है, बट ये चीज तो अभी जीएसटी काउंसिल का ही पक्का नहीं है, तो पता नहीं एक बेनिफिट मिलेगा कि नहीं. एंड थर्ड इज इनपुट टैक्स क्रेडिट, कि सारे चीजों का सेनवैट मिलेगा हमको. अभी जितना वैट और एक्साइज अलग अलग देते हैं और अलग अलग टैक्स मिलता है, एंट्री टैक्स वगैरह सबका, सब चीज का अभी एक साथ सेनवैट मिलेगा. बट During this session, we will learn कि ये कितना हमें सेनवैट मिलने वाला है इस चीजों का. So let us start with this session. First of all, input tax credit. What is input tax credit? First, let us understand that. Presently, it is mainly known by two names: input tax credit and सेनवैट. सेनवैट is used basically with in our excise and service tax area because of the law of central government, because there it is system of सेनवैट and input tax credit and VAT concept. तो बेसिकली दिस आर द सेनवैट, मीन्स जो हम चीजें, जैसे आज हम एक मैन्युफैक्चरर हैं, हम कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, वो मैन्युफैक्चर करने के लिए, सपोज पेपर ही मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, पेपर मैन्युफैक्चर करने के लिए काफी चीजें हम खरीदते हैं, जैसे कि आज पल्प है, पेपर पल्प है, या काफी चीजें रॉ मेटेरियल्स है जो हम परचेज करते हैं, कुछ सर्विसेज भी लेते हैं, जैसे मैन पावर सर्विस है, सिक्योरिटी सर्विस है, या एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, मार्केटिंग सर्विस, काफी सारी चीजें की सर्विसेज लेते हैं और काफी सारे रॉ मेटेरियल खरीदते हैं. ये सब चीजों पर हम टैक्स देते हैं, रॉ मेटेरियल खरीदते हैं तो एक्साइज भी देते हैं, वैट भी देते हैं, और सर्विसेज लेते हैं तो उस पर सर्विस टैक्स देते हैं, एंट्री टैक्स, जीएसटी और वो बाकी और कई सारे टैक्सेस हैं. एंड जब ये हमारे जो पूरा प्रोडक्शन प्रोसेस के बाद जब ये पेपर बन के फाइनल प्रोडक्ट जब हम सेल करते हैं उसको, तो ये मैन्युफैक्चरिंग से जो बनाया तो हम उस पर एक्साइज भी लगाते हैं, वैट भी लगाते हैं. अब वो चीज, वो एक्साइज और वैट जो हम डिपार्टमेंट को जमा करते हैं, वो पे करने के लिए, डिपोजिट करने के लिए, वी गेट सेनवैट benefit of taking the SENVAT or ITC of those taxes paid on our input and input services. Like अगर हम 100 रुपए का चीज अगर बेच रहे हैं, अगर suppose 12 रुपए excise duty है, और उस 100 रुपए का goods बनाने के लिए suppose हमारे 40 रुपए का हमने material and 30 रुपए का service दिया, total मिला के 7 रुपए का service tax और excise दिया, तो 12 रुपए जमा करने के लिए हमको 7 रुपए का SENVAT मिलता है. तो हम जब डिपार्टमेंट को 12 रुपए जमा करते हैं, तो 12 रुपए में हम 7 रुपए SENVAT क्रेडिट से जमा करते हैं जो हमारे खाते में था, जो हमने परचेज करते समय किया था, और 5 रुपए हम अपना कैश में जमा करते हैं. कैश कैसे मिलता है वो हम, जो कि जब हम पेपर बेचते हैं 100 रुपए पे और 12 रुपए जो एक्साइज क्रेडिट किए, तो वो 12 रुपए एक्साइज में से 5 रुपए हम डिपार्टमेंट को जमा करते हैं और 7 रुपए का हमको बेनिफिट मिल गया क्योंकि हमने उसमें सेनवैट किया. तो ये होता है सेनवैट, या अब बोलेंगे इनपुट टैक्स क्रेडिट, जो वैट में अभी भी उसको इनपुट टैक्स क्रेडिट ही बोलते हैं. तो
matter, GST is related, Ms. Aadhan, as well. First, let us understand ki what is input tax rate in our present regime. What are the major taxes which you are paying in the present taxation, indirect taxation system? These are the major taxes. First of all, excise duty. Just because excise duty is paid on manufacture. If you are manufacturing any goods, so us pe humko excise duty jama karna padta jab hum usko sell kar rahe hain. Service tax, कोई भी provision of service अगर है, कोई भी चीज पर हम service provide करें तो उस पर हमको service tax charge करना पड़ता है. Sales tax, VAT और central sales tax, GST जिसको बोलते हैं, which is charged on sale, उसका event of taxation होता है sale. अगर कुछ भी चीज हम sell कर रहे हैं goods को, तो हमको ये VAT, GST या sales tax charge करना पड़ता है. And custom duty. Custom duty, जो भी हम कोई भी चीज को import कर रहे हैं, मतलब इंडिया से बाहर, अगर इंडिया का जो definition है उसके बाद अगर कुछ भी चीज हम इंडिया के अंदर लेके आ रहे हैं तो हम उसमें कस्टम ड्यूटी पे करते हैं. और जैसा रोहिणी जी ने बताया था कि कस्टम ड्यूटी में तीन कंपोनेंट होते हैं, एक कस्टम ड्यूटी है, एक सीवीडी जो कॉन्ट्रावेलिंग ड्यूटी होता है इन व्यू ऑफ एक्साइज ड्यूटी, एंड एसएडी स्पेशल एडिशनल ड्यूटी विच इज इन व्यू ऑफ वैट. ये है प्रेजेंट टैक्सेशन सिस्टम. और काफी सारे अदर टैक्सेस है, ये मेजर टैक्सेस होते हैं. अब इसमें से हमको इसमें इनपुट टैक्स क्रेडिट का क्या कंसेप्ट है आज के दिन, जो हमने मैन्युफैक्चर जैसे बताया, मैन्युफैक्चर करने में जो भी एक्साइज और सर्विस टैक्स हमने जमा किया है उसको हम सनवैट ले सकते हैं अगेंस्ट पेमेंट ऑफ एक्साइज एंड सर्विस टैक्स ओनली. मतलब अगर हम सेल कर रहे हैं तो हम एक्साइज भी चार्ज करें, जैसे मैंने बताया पेपर अगर सेल कर रहे हैं तो हम एक्साइज भी लगाते हैं, वैट भी लगाते हैं. बट एक्साइज के अगेंस्ट में हमको सिर्फ एक्साइज और सर्विस टैक्स का सनवैट मिलता है, और जो वैट चार्ज कर रहे हैं उसमें आपको वैट और वैट का ही सनवैट मिलता है सिर्फ. और अगर हम इंटरस्टेट सेल करते हैं तो हम जीएसटी चार्ज करते हैं और उसमें भी हमको वैट का सनवैट मिलता है विद सर्टेन कंडीशन. बट अगर हम इंटरस्टेट परचेज करके कुछ अगर गुड्स लेके आते हैं तो उस केस में वी हैव टू पे सीएसटी कंसेशनल रेट जो बोलते हैं सेंट्रल सेल्स टैक्स. सो उसका हमको आज के दिन सनवैट नहीं मिलता अगेंस्ट वैट, बिकॉज जैसा सुशील जी ने बताया कि प्रेजेंट टैक्सेशन सिस्टम है हमारा ओरिजिन बेस्ड टैक्सेशन सिस्टम, एंड इन जीएसटी विल बी मूविंग टू डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स. तो उस ओरिजिन बेस्ड टैक्स का कंसेप्ट ही यही है. ओरिजिन बेस्ड में क्या होता है कि जहां पे वो गुड्स प्रोड्यूस हुआ या जहां पे वो गुड्स ओरिजिनेट हुआ वो टैक्स उस गुड्स से रिलेटेड टैक्स उसी स्टेट में रह जाएगा. जैसे आज आपने छत्तीसगढ़ से अगर सीमेंट खरीदते हैं, छत्तीसगढ़ से जब सीमेंट अगर खरीद के हम ओडिशा लेके आते हैं तो वहां पे उसको सीएसटी देते हैं, उसको अगेंस्ट हम सी फॉर्म दे रहे हैं और उसको सीएसटी पे किए. लेकिन जब हम परचेज करके यूज करते हैं तो हम सीएसटी का सनवैट नहीं मिलता. क्यों? क्योंकि वो सीएसटी जो हमने दिया ना उस छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के पास ही रह गया, वो ओडिशा आया ही नहीं. तो इसलिए आपको ओडिशा वाला बना कर देता है कि आपको आप जो हमको वैट या सीएसटी आप दोगे हम उसके अगेंस्ट आपको सीएसटी का सनवैट अलाउ नहीं करते, क्योंकि इसके बाद तो आया ही नहीं, वो छत्तीसगढ़ में रह गया. अब इस चीज को अगर चेंज करना था ये इंटरस्टेट ट्रांजेक्शन को, तो इसी के लिए उस टैक्सेशन सिस्टम को चेंज किया जा रहा है, विच इज ओरिजिन से अब जा रहा है डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स. कि अब जिस स्टेट में वो कंज्यूम होगा, जिस स्टेट में वो गुड्स जाएगा, वो टैक्स अब वहां मूव करेगा, वो है आईजीएसटी के अंदर. कि आज अगर वही चीज अगर छत्तीसगढ़ से अगर हम ओडिशा खरीद के ला रहे हैं तो वो सीमेंट के साथ उसका जो टैक्स है वो अब उसके साथ ही ओडिशा आ जाएगा, इसीलिए अब हमको उस चीज का आईटीसी उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल सकेगा. तो ये डिफरेंस है ओरिजिन बेस्ड टैक्स से और डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स में, जो एक मेजर चेंज आने वाला है इस जीएसटी कॉन्सेप्ट के अंदर, बहुत बड़ा बेनिफिट आने वाला है इससे. तो ये सीएसटी का क्रेडिट जो आज के दिन नहीं मिलता है वो आगे चल के अगर वो आईजीएसटी जो रहेगा इसके बारे में डिटेल में तो कल डिस्कशन होगा, तो उस आईजीएसटी का अब हम उसको आईटीसी ले पाएंगे, इनपुट टैक्स ले पाएंगे अगेंस्ट पेमेंट ऑफ आवर आउटपुट जीएसटी टैक्स. एंड बेसिक कस्टम ड्यूटी वो तो पता ही है कि वो अगर जो मैंने बताया कस्टम ड्यूटी का तीन पार्ट होता है, एक बेसिक कस्टम ड्यूटी, एक सीबीडी और एक एसडी. बेसिक कस्टम ड्यूटी का तो सनवैट नहीं मिलता और सीबीडी का अगेंस्ट हमको एक्साइज के अगेंस्ट मिल जाता है और एसडी का अगेंस्ट वैट में मिल जाता है. ये है प्रेजेंट टैक्सेशन सिस्टम. नाउ व्हाट इन जीएसटी? जीएसटी में टैक्सेस क्या है? अब क्या टैक्सेस आएंगे जीएसटी में? ये अगर जीएसटी में तीन कंपोनेंट रहेगा, एक सी जीएसटी, सेंट्रल जीएसटी इसको बोलते हैं, एक स्टेट जीएसटी. लाइक अगर हम ओडिशा में, हर स्टेट का अलग अलग अपना अपना जीएसटी एक्ट होने वाला है. लाइक अगर हम ओडिशा में है तो उसको ओडिशा जीएसटी बोलेंगे हम, ओ जीएसटी. एंड एक है आई जीएसटी, इंटर स्टेट इंटीग्रेटेड जीएसटी इसको बोलते हैं. अगर हम कुछ भी कोई भी गुड्स को अगर हम विद इन ओडिशा विद इन द स्टेट सेल करते हैं तो इंट्रा स्टेट सेल बोलते हैं, उसमें हमको सी जीएसटी एंड एस जीएसटी चार्ज करना है. जो जीएसटी रेट जैसा कि बताया था सुशील जी ने, जो जीएसटी के पांच रेट है, एक 0%, 5%, 12%, 18% और 28%, ये टोटल जीएसटी रेट है जिसमें दोनों कॉम्पोनेंट है सी जीएसटी एंड एस जीएसटी.
assuming कि वो 50-50% अगर होता है, 12% अगर है, तो 12% में 6% CGST, 6% SGST. तो अगर हम कोई भी चीज को अगर लोकल सेल करते हैं तो उस पर हमको SGST, CGST भी लगेगा एंड OGST, जो ओडिशा जीएसटी, जो स्टेट जीएसटी के नाम पे, वो लगाना पड़ेगा 6-6% दोनों. और वही चीज को अगर हम इंटर स्टेट सेल करते हैं तो उस केस में हम IGST लगा देंगे. IGST मतलब इंटीग्रेटेड जीएसटी, विच विल बी समवेयर अराउंड इक्वल टू CGST प्लस SGST, जो अभी तक से फाइनल नहीं है. तो अगर हम इंटर स्टेट सेल करते हैं तो वही 100 रुपए में सीधा हम 12% टैक्स लगाएंगे, 12 रुपए. तो ये तीन कॉम्पोनेंट है जीएसटी का. तो इसमें सेनवाट ITC प्रोसीजर कैसा रहेगा, इसके बारे में लेट अस अंडरस्टैंड कि अब ये इनपुट टैक्स क्रेडिट का मतलब क्या है जीएसटी के अंदर. व्हाट इज इनपुट टैक्स क्रेडिट एज डिफाइंड इन सेक्शन 2 ऑफ क्लॉज 56 ऑफ सेक्शन 2 मॉडल जीएसटी लॉ. इनपुट टैक्स क्रेडिट मींस क्रेडिट ऑफ इनपुट टैक्स एज डिफाइंड इन सब सेक्शन 55. एंड व्हाट इज इनपुट टैक्स, इनपुट टैक्स इन रिलेशन टू अ टैक्सेबल पर्सन मींस द IGST including tax on import of goods, CGST and SGST charged on any supply of goods or services to him, and includes the tax payable under subsection 3 of section 8 but does not include the tax paid under section 9. तो इस अब इसका इंपोर्ट टैक्स का क्या मतलब हुआ. पहला इंपोर्ट टैक्स में क्या क्या चीज है, एक IGST जैसे बताइए. अगर इंटर स्टेट परचेज करते हैं, जब हम अगर हम छत्तीसगढ़ से कोई भी चीज खरीद के अगर उसको उड़ीसा के अंदर लेके आते हैं तो उसमें हम IGST देंगे उस कॉमोडिटी पे. उस IGST को जो हम पे करके अपने स्टेट पे लेके आ रहे हैं उस पर हमको IGST का वो दैट इज ऑल्सो इनपुट टैक्स का डेफिनेशन के अंदर कवर होगा. सेकेंड IGST ऑन इम्पोर्ट ऑफ गुड्स, ये क्या चीज है, क्योंकि अभी तक इम्पोर्ट ऑफ गुड्स पे बेसिक कस्टम ड्यूटी देते, कस्टम ड्यूटी का तो सिनवाइट मिलता नहीं है. बट CVD एंड SAD, जो CVD एंड SAD जो अभी लगता है कस्टम ड्यूटी के ऊपर, दैट विल बी रीनेम्ड एज IGST. जो उस कॉमोडिटी पर IGST रेट एप्लीकेबल होगा वो हमारा कस्टम ड्यूटी GST में भी लगे प्लस उसके ऊपर IGST चार्ज किया जाएगा और उस IGST का सेनवैट भी हमें मिलेगा. तो अगर अब इवन आप यू आर अ सर्विस प्रोवाइडर और यू आर अ मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर का तो कंसेप्ट ही नहीं रहेगा, इफ यू आर सर्विस प्रोवाइडर और अ डीलर, आपको दोनों केस में ही आपने जो भी इम्पोर्ट किया उसमें आपने जो भी कस्टम ड्यूटी के अलावा आपने IGST देंगे वो सब चीज को अपना इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा. सेकेंड इज CGST and SGST on any supply of goods and services, like any interstate purchase, if you are purchasing anything intrastate, sorry. So the CGST and SGST paid on that goods is also survivable. Then GST paid under reverse charge. Service tax में सब जानते होंगे आज के दिन reverse charge का concept आज भी है, like goods transport agency हो या manpower supply या director service, eight specified services हैं, जिसमें आज भी हमको as a service recipient हमको reverse charge में service tax जमा करना पड़ता है और हम उसका सेनवैट लेते हैं. सिमिलरली जीएसटी में भी रिवर्स चार्ज का कंसेप्ट आने वाला है. अब वो खाली गुड्स, खाली सर्विसेज पर रहेगा या गुड्स पे भी आएगा वो पता नहीं, गुड्स पे भी, लेकिन प्रेजेंटली तो वैट में परचेज टैक्स का सिस्टम रहता है कि अगर अनरजिस्टर्ड परचेज करते तो हमको टैक्स देना पड़ता है. तो सिमिलरली रिवर्स चार्ज में जीएसटी में भी आने वाला है, वो क्या क्या चीजों पर आएगा उन्होंने अभी तक से गुड्स का या सर्विसेज स्पेसिफाई नहीं किया. तो वो एज अ सर्विस रिसीपिएंट अगर हम कुछ भी दे रहे हैं, अगर जमा करते हैं रिवर्स चार्ज में का जीएसटी, दैट इज ऑल्सो इनपुट टैक्स क्रेडिट. And excluded है इसमें इनपुट टैक्स नॉट अवेलेबल टू डीलर पेइंग टैक्स अंडर कॉम्पोजिट लेवी सेक्शन 9. जो हमने सुबह समझा था कॉम्पोजिशन स्कीम, जो 50 लाख से नीचे के टर्नओवर के जितने भी डीलर्स हैं तो उनको एक तो कंसेशनल रेट दिया जाएगा कि वो अपने टर्नओवर पे सीधा वो 2.5% का वो 5% या 2% दो रेट है उसके हिसाब से टर्नओवर पे सीधा टैक्स देंगे. एंड इसमें उनको कोई भी चीजों का सेनवैट नहीं मिलेगा और उनसे जो खरीदेंगे उनको भी उस टैक्स का सर्वैट नहीं मिलेगा. तो अगर हम कोई भी कॉम्पोजिशन लेवी वाले डीलर से अगर परचेज करते हैं तो उसने जो भी हमसे जीएसटी चार्ज किया अपने बिल के ऊपर उसका हमको सर्वैट नहीं मिलेगा. तो दीज आर द कॉम्पोनेंट्स ऑफ विच वी आर गोइंग टू गेट इनपुट टैक्स क्रेडिट. नाउ अब इनपुट टैक्स क्रेडिट तो मिलेगा टैक्सेस का, अब टैक्सेस किस पे लगेगा. प्रेजेंटली जैसे है इनपुट, इनपुट सर्विसेज और कैपिटल गुड्स. अब उनको क्या है, इनपुट क्या है या इनपुट सर्विस क्या है या कैपिटल गुड्स क्या है, दीज आर द डेफिनेशंस एज डिफाइंड इन द मॉडल जीएसटी लॉ. कैपिटल गुड्स, कैपिटल गुड्स मींस गुड्स द वैल्यू ऑफ विच इज कैपिटलाइज्ड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑफ द पर्सन क्लेमिंग द क्रेडिट एंड विच आर यूज्ड और इंटेंडेड टू बी यूज्ड इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. प्रेजेंटली जितने भी ऊपर लॉ के साथ जो सेनवैट क्रेडिट रूल्स के साथ वाकिफ हैं तो उसमें इनपुट, इनपुट सर्विस एंड कैपिटल गुड्स का डेफिनेशन एज यू नो इज वेरी लेंथी एंड उसमें काफी सारे एक्सक्लूजन क्लॉज है. पहला जो मॉडल जीएसटी लॉ जब आया था उस जून
भी सिमिलर डेफिनेशन को सीधा कॉपी पेस्ट किया गया था जो भी अभी सेनवेट के टूल्स में एग्जिस्ट करते हैं, बट काफी सारे रिप्रेजेंटेशन के बाद उन्होंने ये अभी जो मॉडल जीएसटी लॉ आया है नवंबर में, सारे तीनों डेफिनेशन को उन्होंने चेंज कर दिया और काफी सिंप्लीफाई कर दिया। बट जितना पढ़ के जितना सिंपल लग रहा है एक्चुअली उतना सिंपल है नहीं, क्योंकि उन्होंने क्या किया कि सारी गंदगी एक जगह कर दी कि आप एक एक डेफिनेशन अलग अलग पढ़ोगे अलग अलग गाली दोगे, इससे अच्छा हम सारे गंदगियों को एक जगह कर देंगे ब्लॉक क्रेडिट्स बोल के। उन्होंने अलग से एक सेक्शन डाला है जिसमें ब्लॉक क्रेडिट बोल के जिस चीजों का सेनवेट अलाउड नहीं है वो अलग से उन्होंने मेंशन किया, तो उस पर हम आगे आएंगे। तो ये डेफिनेशन है कैपिटल गुड्स, मतलब काफी चीज सिंपल हुई कि अगर कोई भी चीज को अगर हम परचेज करते हैं कोई भी गुड विच इज कैपिटलाइज एज कैपिटल एसेट इन आवर बुक्स, तो उस चीज को अगर उसको अलाउड एज डेफिनेशन है अंडर कैपिटल गुड्स। देन इनपुट, इनपुट्स मीन्स एनी गुड्स अदर देन कैपिटल गुड्स यूज और इंटेंडेड टू बी यूज बाय सप्लायर इन द कोर्स ऑफ अदरेंस ऑफ बिजनेस। वेरी सिंपल, प्रेजेंटली जैसे है कि प्रेजेंटली इनपुट और इनपुट सर्विसेज वो होते हैं दिस इज यूज व्हिच इज यूज्ड इन द प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चर और प्रोवाइडिंग एनी आउटपुट सर्विस। प्रेजेंटली जैसे डेफिनेशन है जनरली अगर बोले तो इनपुट का डेफिनेशन बोलता है एनीथिंग व्हिच इज यूज्ड इन द प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन ऑफ आवर फाइनल प्रोडक्ट्स। तो उसमें काफी लिटिगेशंस होती है कि अगर आपका कोई भी चीज सपोज आपने अगर मैन्युफैक्चरिंग वाले एरिया में अगर आपने पंखा लगाया तो पहले इससे रिलेटेड इशू था कि फर्नेस की जगह में आपने पंखा लगाया है फॉर द एम्प्लॉय की वो कूलिंग करने के लिए, लेकिन दैट इज नॉट यूज टू मैन्युफैक्चरिंग, तो उसका सनवेट नहीं अलाउ करेंगे। बट काफी सारे लिटिगेशन के बाद उसका सनवेट अलाउ होगा, तो इस तरह से काफी चीजों का सनवेट अलाउ नहीं होता था। ये बोल गई थी हमारे ये दिस इज नॉट यूज फॉर ये प्रोडक्शन प्रोसेस, नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू ये प्रोडक्शन। और सिमिलरली इनपुट सर्विसेज में प्रॉब्लम होता था कि सर्विसेज यूज फॉर प्रोवाइडिंग आउटपुट सर्विस, तो डायरेक्टली जो नेक्सस होना चाहिए वो डायरेक्ट नेक्सस निकलता नहीं था, तो काफी सारे सनवेट अलाउ हो जाते। बट अब इस डेफिनेशन में उन्होंने काफी सिंप्लीफाई किया कि एनीथिंग इनपुट इनपुट सर्विसेज विच आर यूज फॉर प्रोवाइड यूज फॉर फर्दरेंस ऑफ योर बिजनेस इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ योर बिजनेस, ये सब चीजों को उन्होंने सनवेट अलाउ किया है। तो काफी चीजें जो अदर देन जो डायरेक्टली नेक्सस नहीं होने के बाद इनडायरेक्ट अगर नेक्सस है एनीथिंग विच इज यूज इन द बिजनेस, तो उसको हम बोल सकते हैं कि दिस इज सनवेटेबल। लाइक अपने काफी सारे एडमिन कॉस्ट होते हैं, आज काफी सारे एडमिन कॉस्ट है बिकॉज लेकिन वो भी दैट इज ऑल्सो बीइंग यूज्ड फॉर आवर फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तो उसका आप अपने सनवेट ले सकते हैं। बिल्कुल बोल सकते सर, बिकॉज दैट इज अ स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन।
Now this is the SENVAT procedure. So SENVAT input tax credit अपने को मिलेगा कैसे? जैसे हमने पहले देखा कि VAT provinces में VAT मिलता है, या VAT can be used for payment of GST, service tax or excise can be used for payment of service tax and excise. Similarly, how it will be in GST? GST में this is the SENVAT credit system. First central GST. Like I said, if you are selling anything interstate, you will be charging both CGST and SGST. So, वो जो CGST का हम payment करेंगे, उस CGST के लिए हम CGST and IGST का SENVAT ले सकते हैं. उसमें भी sequence है कि first you have to use the credit of CGST in your books, then if you have अगर CGST exhaust हो गया है, then IGST. जो आपके books में IGST का credit है, फिर आप उसको use कर सकते हैं. ऐसा नहीं कि अगर आपके बुक्स में ऑलरेडी CGST या क्रेडिट है, क्योंकि CGST, SGST और IGST तीनों के लिए आपको अपना अलग अलग रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा. अगर आपके बुक्स में ऑलरेडी CGST का क्रेडिट है तो आप IGST का क्रेडिट यूज नहीं कर सकते फॉर पेमेंट ऑफ CGST. फर्स्ट CGST हैज टू बी यूज, देन IGST. सिमिलरली फॉर पेमेंट ऑफ SGST, SGST पेमेंट करने के लिए पहले SGST का सेनवाइट दीजिए, उसके बाद IGST. एंड IGST का पेमेंट करने के लिए पहले IGST, देन CGST, then SGST. ये चीज पहला ही क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों है, ये सीक्वेंस क्यों, सारे टैक्सेस तो गवर्नमेंट के पास ही जा रहे हैं. तो इसका एक रीजन ये है कि सेंटर और स्टेट सबसे पहले अपना अपना रेवेन्यू अपोर्शन कर लेना चाहते हैं. आईजीएसटी जैसा सुशील जी ने बताया कि आईजीएसटी का सारा रेवेन्यू सीधा सेंटर के पास जाएगा, सीजीएसटी का रेवेन्यू सेंटर के पास जाएगा और एसजीएसटी का रेवेन्यू स्टेट के पास आएगा. तो आज जब सीजीएसटी का पेमेंट कर रहे हैं तो सेंट्रल पहले चाहता है कि मेरा सीजीएसटी का क्रेडिट जो भी टैक्स है वो पहले मेरे पास आ जाए, उसके बाद हम आईजीएसटी यूज करेंगे. स्टेट भी वही चाहता है कि स्टेट का एसजीएसटी के में पहले मेरे को अपना रेवेन्यू मिल जाए, उसके बाद हम आईजीएसटी में अपोर्शन करेंगे. बिकॉज आईजीएसटी का क्या है कि आईजीएसटी में तो दोनों का टैक्स इन्वॉल्व है, सेंटर का भी है स्टेट का भी है. तो ये टैक्सेस डायरेक्टली पहले सेंटर के पास जाएगी और उसके बाद सेंटर डिटरमाइन करेगा एज पर प्लेस ऑफ सप्लाई रूल्स कि वो सर्विस कहाँ कंज्यूम हुआ था, क्योंकि ये तो अब इंटरस्टेट के केस में लगेगा. अब इंटरस्टेट में गुड्स में तो सेंसिटिव करना आसान है कि हमने छत्तीसगढ़ बेचा तो छत्तीसगढ़ में कंज्यूमर छत्तीसगढ़ को उसका रेशियो दे दो. बट अगर सर्विस है, टेलीकॉम सर्विस है, जैसे कहा कि अपने फ्लाइट में ट्रैवल कर रहे हैं, ऊपर में फूड सर्व हो रहा है, तो कहां से सर्विस सप्लाई हुआ, बिहार के ऊपर या उड़ीसा के ऊपर, तो उसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई रूल्स है डिटरमाइन करने के लिए कि वो सर्विस कहां पर कंज्यूम हुआ वो चीज. तो वो डिटरमाइन करने के बाद फिर उस स्टेट के पास वो रेवेन्यू आईजीएसटी का वापस उस स्टेट के पास आएगा. इसीलिए सेंटर और स्टेट पहले अपना अपना टैक्सेस लेना चाहते हैं जो क्लियर अपने बुक्स में, और बाकी फिर जो आईजीएसटी जो बचता है उसको फिर अपने अपने हिसाब से डिवाइड करेंगे जो फॉर्मूला उनका है. सिमिलरली आईजीएसटी है, आईजीएसटी का पहले आईजीएसटी के अगेंस्ट में यूज कर लीजिए, उसके बाद फिर सीजीएसटी, फिर एसजीएसटी. सो दिस इज द टैक्सेशन क्रेडिट इनपुट टैक्स क्रेडिट सिस्टम एंड प्रपोज्ड अंडर जीएसटी सिस्टम. अब इसका एलिजिबिलिटी एंड कंडीशन फॉर इनपुट टैक्स क्रेडिट, क्या क्या कंडीशन है. अब हम आते हैं गंदगी में. अभी तक काफी चीजें सिंपल थी, इनपुट का डेफिनेशन, इनपुट सर्विस, कैपिटल गुड्स का डेफिनेशन सिंपल था, सेनवाइट का सिस्टम समहाउ सिंपल ही लग रहा है सब चीजें. बट अब इसमें क्या क्या कंडीशंस और क्या क्या रेस्ट्रिक्शंस हैं. पहला कंडीशन है आईटीसी ऑफ ऑल द इनपुट टैक्स एज डिफाइंड अर्लियर, इनपुट टैक्स पेड ऑन सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस यूज और इंटेंडेड टू बी यूज इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ हिज बिजनेस शैल बी अवेलेबल इन द टाइम एंड मैनर स्पेसिफाइड अंडर सेक्शन 44. 44 में स्पेसिफाइड है कि जीएसटी का सेनवाइट किसको किसके अगेंस्ट में कैसे मिलेगा. प्रोवाइडेड इनपुट टैक्स इन रिस्पेक्ट ऑफ पाइपलाइन एंड टेलीकॉम्युनिकेशन टावर फिक्स टू अर्थ शैल नॉट एक्सीड. पहला साल में टेलीकॉम्युनिकेशन इसको समराइज कर देते हैं कि पाइपलाइन एंड टेलीकॉम्युनिकेशन के लिए सिस्टम थोड़ा सा क्योंकि हाई वैल्यू आइटम्स हैं उसमें एक प्रोजेक्ट में बहुत हाई वैल्यू इन्वॉल्व रहता है, तो उसमें सेनवाइट के लिए कंडीशन दी आईटीसी के लिए कि जितना उस पर टोटल जीएसटी लग रहा है उसका मैक्सिमम 1/3 आपको फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर में मिलेगा, फिर सेकंड फाइनेंशियल ईयर में टोटल 2/3, मतलब पहला वाला 1/3 को मिला के आप मैक्सिमम 2/3 ले सकते हैं अप टू सेकंड फाइनेंशियल ईयर, एंड बाकी बैलेंस जो भी बचता है आप थर्ड फाइनेंशियल ईयर में ले सकते हैं. ये कंडीशन मैक्सिमम के लिए कि फर्स्ट आप फाइनेंशियल ईयर में कुछ भी मत लीजिए तो चलेगा, सेकंड में भी कुछ मत लीजिए, थर्ड ईयर में पूरा ले लीजिए, बट फर्स्ट ईयर में आप 1/3 से ज्यादा नहीं ले सकते, मैक्सिमम अप टू 1/3, एंड सेकंड ईयर में बैलेंस टू इक्वलाइज 2/3, एंड थर्ड ईयर में पूरा बैलेंस सेनवाइट अपने को आईटीसी क्लेम कर सकते हैं. लाइक इन प्रेजेंट सिस्टम कैपिटल गुड्स में एक्साइज से क्रेडिट 50-50% मिलता है, फर्स्ट ईयर में मैक्सिमम 50% और बैलेंस सेकेंड ईयर में. उसी तरह से अभी
इन द प्रेजेंट लॉ खाली पाइपलाइन एंड टेलीकम्युनिकेशन के लिए ही ये क्लॉज है, कैपिटल गुड्स के लिए अभी कोई क्लॉज नहीं है कि आप 50-50 या उस तरह से 1/3 करके ले सकते हैं। सो आई बिलीव और वी बिलीव कि कैपिटल गुड्स का शायद पूरा 100% सरकार हमको मिल सकेगा फर्स्ट ईयर में, अदर देन दिस पाइपलाइन एंड टेलीकम्युनिकेशन। सेकेंड, taxable person shall not be entitled to ITC of input tax in respect of supply of any goods or services to him unless except provisional ITC. Provisional ITC के बारे में हम लोग matching concept में समझेंगे because अभी ये explain करना थोड़ा difficult है। So these are the conditions कि आपको ITC claim करने के लिए ये सारे conditions fulfill हो पाएंगे तभी आप ITC ले पाएंगे। क्या क्या conditions है? First is he is in possession of a tax invoice or debit note issued by a supplier registered under this act or such other tax-paying document as may be prescribed. Means, invoice on the basis of which we are receiving goods or service, wo invoice hamare haath pe hona chahiye. We should have the possession of tax invoice or debit note. Second condition, he has received the goods or service. Wo goods ya service hum receive kar chuke hain. And उसमें एक और क्लॉज है कि अगर कोई भी चीज हम लॉट्स में रिसीव कर रहे हैं इंस्टॉलमेंट, लाइक हमने 100 टन का ऑर्डर दिया था, वो 100 टन के अगेंस्ट में एक ही इनवॉइस बन गया, लेकिन वो 10-10 टन करके 10 कंसाइनमेंट में अगर हमको रिसीव हो रहा है, तो जब तक हम लास्ट कंसाइनमेंट को जो 10th कंसाइनमेंट है हम रिसीव नहीं करते तब तक भले हमको इन्वॉइस मिल गया लेकिन उस पूरा क्रेडिट का हम तब तक क्रेडिट नहीं ले सकते जब तक हमको 10th कंसाइनमेंट मिलता नहीं है। सो अगर हमको लॉट्स में मिल रहा है तो जो लास्ट लॉट या लास्ट कंसाइनमेंट मिलेगा उसके बाद ही हम सिनमैट ले पाएंगे। So in that case it is advisable कि अब bulk invoicing करवाएं ही ना, अब जितना जितना consignment आते जा रहा है उसको बोलिए उसी हिसाब से invoicing करें। Then third condition is the tax charge in respect of such supply has been actually paid to the account of the appropriate government either in cash or through utilization of input tax credit admissible in respect of the said supply. जिससे हमने गुड्स परचेज किया है, जिससे हमने गुड्स सर्विस किया है उसको हमने जो टैक्स दिया है उस टैक्स को उन्होंने जमा किया है गवर्नमेंट को, अगर वो टैक्स जमा नहीं हुआ है तो हमको उस पर क्रेडिट नहीं मिलेगा। लाइक अगर कोई भी अगर साउथ पार्टी है वो ये चीज आपको लग रहा होगा कि कैसे ये चीज पकड़ में कैसे आएगा, हमने तो उसको टैक्स दे दिया या पेमेंट नहीं किया, हमारे पास इनवॉइस हो गया, वो टैक्स जमा नहीं किया कि नहीं किया वो चीज हम कैसे समझ आएगा, ये चीजें हमको मैचिंग कंसेप्ट में ये सब चीज समझेंगे। तो अगर उसने हम वो टैक्स इनवॉइस के रिगार्डिंग में जैसे अगर वो सितंबर मंथ में उसने वो हमके सप्लाई किया है वो सितंबर का टैक्स जब तक उसका ड्यू डेट है उसके अंदर अगर नहीं जमा किया उस टैक्स को तो वो क्रेडिट हमको नहीं मिलेगा। देन ही हैज फर्निश्ड रिटर्न अंडर सेक्शन 34 मींस द रिसीवर जो परचेजर है अगर उसने उस परचेज के अगेंस्ट में वो रिटर्न भी फाइल कर दिया। सो व्हाट आर द फोर कंडीशन कि अगर हमने ये गुड्स या सर्विसेज लिया है तो उस गुड्स या सर्विस के अगेंस्ट का इनवॉइस है हमारे पास, वो गुड्स या सर्विस हमने रिसीव कर लिया है, हमने उसका रिटर्न फाइल कर दिया है एंड जिससे हमने लिया है उसने उसका रिस्पेक्टिव टैक्स जमा कर दिया है, ये चार कंडीशंस अगर फुलफिल होता है तो ही हमको सनवर्ट आईटीआई इनपुट टैक्स क्रेडिट अलाउ होगा, नहीं तो नहीं। देन ये फर्स्ट क्लॉज हमने बताया जैसे कि गुड्स रिसीव्ड इन लॉट्स और इंस्टॉलमेंट आई इनपुट टैक्स क्रेडिट इज अवेलेबल ऑन रिसीप्ट ऑफ द लास्ट lot or installment. Then if payment for value of supply of service and tax services and tax thereon not paid within 3 months of the invoice date input tax credit will be added to the output tax liability. अब हमने गुड्स तो रिसीव कर लिया उसके रिस्पेक्ट में सारे जो फॉर्मेलिटीज थे वो भी पूरे हो गए थे कि हमने अपना गुड्स रिसीव कर लिया है, इनवॉइस भी आ गया है, मैंने रिटर्न भी फाइल कर दिया और उसने टैक्स जमा कर दिया, बट उसने तो टैक्स जमा कर दिया लेकिन मैंने 3 महीने तक उसका बिल डेट से 3 महीने के अंदर मैंने उसको पेमेंट नहीं किया, तो अगर 3 मंथ्स के अंदर मैं उसको अगर पेमेंट नहीं करता हूँ तो वो जो मैंने आईटीसी क्लेम किया तो आईटीसी मेरा रिवर्स हो जाएगा। ये कंडीशन प्रेजेंटली भी है अंडर सिमिलरली। देन सिमिलरली लाइक प्रेजेंट लाइक डेप्रिसिएशन इज क्लेम्ड ऑन द टैक्स कंपोनेंट ऑफ द कैपिटल गुड्स इनपुट टैक्स क्रेडिट तो सेट टैक्स कंपोनेंट इज नॉट अवेलेबल। लाइक हमने अगर 1 लाख का कोई कैपिटल गुड्स खरीदा है जिसको हमने कैपिटलाइज किया एंड उस पर हमने 12% मतलब 12,000 रुपए हमने टैक्स किया और हम अपने बुक्स में उसको 1,12,000 को कैपिटलाइज कर दिया अगर हमने, तो 1,12,000 कैपिटलाइज करने के बाद हमको उस पर डेप्रिसिएशन 1,12,000 के ऊपर हर साल क्लेम करेंगे, तो जो भी हमको 12,000 का तो बेनिफिट वहां पे फिर एक्सपेंसेस के रिहाफ में ले रहे हैं तो हमको यहाँ से उसका इनपुट टैक्स रेट डिनाई हो जाएगा।
सो हमारे बुक्स में वो 1 लाख का कैपिटल गुड्स 1 लाख के में ही कैपिटलाइज होना चाहिए एंड वो 12,000 जो हमने टैक्स दिया है वो हमको अपना रिसीवेबल अकाउंट में डालना पड़ेगा तभी हम उसका इनपुट टैक्स ले पाएंगे सिमिलरली लाइक इन प्रेजेंट लॉ. देन अब इसमें टाइम लिमिट, अब ये इनपुट टैक्स रेट हमने मिल गया कुछ लेकिन कुछ छूट गया, अगर कोई बिल छूट गया हमारे कन्वर्ट लेने का तो उसका कन्वर्ट लेने के लिए क्या टाइम लिमिट है. Time limit of input tax credit on any invoice or debit note which shall be available as per following condition, whichever is earlier. Furnishing of return for the September month of subsequent financial year or furnishing of relevant annual return. अब suppose मैंने February महीने में इस financial year का इसे 2016-17 का February महीने में मैंने कोई goods purchase किया. वो goods purchase करने के बाद वो bill मैं सपोज उसका बिल अगर मेरे फरवरी डेट का लेकिन मैंने उसका क्रेडिट लेना छूट गया कुछ कारण से वो चीज, अगर अब उसके लिए लास्ट डेट रहेगा कि उससे सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल ईयर 17-18 जब फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो जाता है तो उस फाइनेंशियल ईयर का सितंबर मंथ का अगर मैं रिलेवेंट रिटर्न विच इज GST R3 उसका ड्यू डेट है 20th ऑफ द सब्सिक्वेंट मंथ 20th अक्टूबर अगर वो रिटर्न फाइल हो गया है या एनुअल रिटर्न फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2016-17 विच इज जिसका ड्यू डेट है 31st December लास्ट डेट है बट बिलीविंग कि अगर सपोज मैंने सितंबर के पहले अपना एनुअल रिटर्न फाइल कर दिया क्योंकि मेरा बुक्स वगैरह सारे फाइनलाइज है सब कुछ थे मैंने एनुअल रिटर्न अपना सितंबर में ही फाइल कर दिया बिफोर फाइलिंग ऑफ रिटर्न फॉर सितंबर व्हिच इज ड्यू डेट इज 20th अक्टूबर तो मेरा सितंबर तक ही उस बिल का मेरे को ITC अलाउड था. अब अगर वो छूट गया और मेरे नोटिस में वो नवंबर में अगर वो बिल मेरे को मिलता है तो उसका अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट मेरे को नहीं मिलेगा. सो आज के दिन जो हमारा जो कम से कम सर्विसेज या इनपुट्स के लिए कंडीशन है कि 1 साल के अंदर हम लोग कन्वर्ट लेना पड़ता है तो अब शायद वो 1 साल भी नहीं रहेगा. अगर पॉजिटिवली देखें तो अगर जो 2016-17 फाइनेंशियल ईयर का अप्रैल का कोई अगर बिल था इफेक्टिवली उसके लिए तो मेरे को 18 महीना मिल गया मिनिमम. बट अगर वही अगर इस फाइनेंशियल ईयर का जनवरी फरवरी मार्च का बिल है तो आप गिनेंगे तो 6 महीने भी नहीं आपके पास उसके लिए. सो विच अगर इस जो भी पहले अगर रिटर्न फाइल हो गया तो अपने को उसका इनपुट टैक्स रेट देना पड़ जाएगा. So these are the conditions for input tax credit. अब apportionment of credit. Like कोई business है हमारा जिसमें कि मेरे multiple services हैं, multiple goods and services मैं manufacture भी करता हूँ, कुछ services भी provide करता हूँ, जिसमें हो सकता है कोई goods मेरे taxable है, कोई goods exempt है, या कोई goods taxable, कोई service exempt है. तो उस तरह के केस में अगर हम दोनों उससे related कोई common services है, like admin services normally, कोई भी administrative service है या जैसे आज एक ऑटोमोबाइल डीलर है, एक ऑटोमोबाइल डीलर में एक्साइज पड़ेगी से बोले तो वहां पर सेल भी हो रहा है और वहां पर सर्विस सेशन से सर्विस भी प्रोवाइड कर रहे हैं तो उनका कॉमन सर्विस जैसे अगर सिक्योरिटी सर्विस है तो वो सिक्योरिटी सर्विस इज बीइंग यूज्ड फॉर द एंटायर शोरूम एंड सर्विस सेंटर. तो उस केस में जो कि वो डीलर है वहां तो उसका एक्साइज तो चार्ज हो नहीं रहा तो सिर्फ उसका सनवेट मिलेगा अगेंस्ट सर्विस सेंटर. तो उस केस में उसको प्रोपोर्शनेट सनवेट अलाउ होगा, सिर्फ जितना आउटपुट सर्विस जो टैक्सेबल है उससे रिलेटेड प्रोपोर्शनेट सनवेट अलाउ होगा सिर्फ. एंड सिमिलरली अगर कोई सर्विस या कोई भी चीज अगर हम यूज कर रहे हैं फॉर बिजनेस एंड अदर पर्पस लाइक कंपनी की अगर कोई गाड़ी है तो उस गाड़ी को डायरेक्टर को गाड़ी दिया है वो डायरेक्टर अपना ऑफिस आने जाने के लिए भी यूज करता है प्लस पर्सनल यूज के लिए भी फैमिली के साथ घूमने के लिए भी यूज हो रहा है. ऐसे पोर्शन होगा कैसे मेंटेन होगा रिकॉर्ड में तो पता नहीं लेकिन अगर जो भी प्राइवेट पर्सनल यूज के लिए वो गाड़ी यूज हो रही है तो उसके रिगार्ड में उसको सनवेट प्रोपोर्शनेटली रिवर्स करना पड़ेगा. उसके लिए प्रोसीजर रिवर्सल का प्रोसीजर अभी तक से उन्होंने कुछ प्रिस्क्राइब नहीं किया वो आगे चल के प्रिस्क्राइब करेगा. So any input, any service or goods which is partly for business and partly for other purpose, then credit shall be proportionately attributed to the purpose of his business. And any goods or services partly for taxable supply and partly for exempt supply, then credit shall be proportionately attributable to the said taxable supply. जो नीचे लिखा है including reverse charge RCM, reverse charge mechanism supply. Like कोई हम सर्विस अगर प्रोवाइड कर रहे हैं या कोई गुड्स अगर सेल कर रहे हैं जिसपे सर्विस जीएसटी की लाइबिलिटी एज सर्विस रिसिपिएंट रिसीवर के ऊपर है, सर्विस रिसिपिएंट या उस गुड्स रिसिपिएंट के ऊपर, तो वो भी मेरे लिए एग्जेम्प्ट सप्लाई को हम मानेंगे और उसके रिस्पेक्ट पर भी जो इनपुट सर्विस या जो भी चीज का क्रेडिट है वो मेरे को प्रोपोर्शनली रिवर्स करना पड़ेगा. इसको मैं समराइज कर देता हूँ. फॉर बैंकिंग कंपनी, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए एक ऑप्शन है क्योंकि वहां पर मेजर सर्विसेज जो भी मेजर उनका रेवेन्यू होता है दो सोर्सेस से होते हैं, एक उनका इंटरेस्ट इनकम होता है और दूसरा है कि क्योंकि प्रोसेसिंग चार्जेस जो लगता है रिन्यूअल चार्जेस या प्रोसेसिंग चार्जेस है वो दो मेन इनका रेवेन्यू होता है.
तो इंटरेस्ट इज नॉट टैक्सेबल, इंटरेस्ट पे जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, इसलिए उनको एक ऑप्शन दिया कि अगर आप प्रोपोर्शनेट उस पर टैक्स चार्ज कर सकते हो कि जितना आपका प्रोसेसिंग या रिन्यूअल चार्जेस से रिलेटेड टैक्स है उसके प्रोपोर्शनेट आप जीएसटी दीजिए सनवैट, या तो फिर आपके पास ऑप्शन है टोटल अपना जीएसटी सनवैट का 50% आप रिवर्स कर दीजिए और 50% का सनवैट ले लीजिए। तो बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए ये ऑप्शन दिया गया। देन ब्लॉक क्रेडिट्स, जो पहले बात कर रहे थे, जो रेस्ट्रिक्शन है या जिसका आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, इसमें पहला क्लॉज है मोटर व्हीकल्स एक्सेप्ट यूज फॉर स्पेसिफाइड टैक्सेबल सप्लाई और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स। मीन्स कोई भी मोटर व्हीकल अगर हम परचेज कर रहे हैं या हम उसको कोई भी मोटर व्हीकल का सर्विस ले रहे हैं, लाइक रेंटे कैब या किसी से भी अगर हम सर्विस ले रहे हैं विच इज यूज, तो उसका हमको सनवैट नहीं मिलेगा एक्सेप्ट फॉर स्पेसिफाइड आउटपुट सर्विस। क्या क्या चीज है? एक अगर हम वही व्हीकल, जैसे मैं रेंटे कैब ऑपरेटर हूँ, मेरे पास सिर्फ 10 गाड़ी है, मेरे पास 15 गाड़ी का रिक्वायरमेंट आ गया, तो मैं 10 गाड़ी को अपना दूंगा, बाकी 5 गाड़ी किसी और ऑपरेटर से, कैब ऑपरेटर से लेके दूंगा, तो उस 5 गाड़ी का जो मेरे से वो जीएसटी चार्ज करेगा उसको मैं अपना सनवैट क्लेम कर सकता हूँ। सेकेंड इज फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर, टैक्सी सर्विस है तो उस टैक्सी सर्विस के लिए अगर मैं कुछ कोई भी रेंटे कैब सर्विस लिया या टैक्सी सर्विस लिया तो वो मेरे लिए सनवैटेबल है। देन मोटर ड्राइविंग स्कूल, मेरा मोटर ड्राइविंग स्कूल है तो उसके लिए मोटर व्हीकल का सनवैट अलाउड है। एंड फोर्थ इज ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, तो ये चार चीजों के लिए अगर हम कोई भी मोटर व्हीकल की सर्विस ले रहे हैं या मोटर व्हीकल परचेज कर रहे हैं तो उसका ITC अलाउड है, बाकी किसी भी नॉर्मल बिजनेस के लिए नॉट अलाउड इवन इफ इट इज। देन सेकेंड इज फूड एंड बेवरेज, आउटडोर केटरिंग, ब्यूटी ट्रीटमेंट, हेल्थ सर्विस, कॉस्मेटिक एंड प्लास्टिक सर्जरी एक्सेप्ट व्हेन यूज्ड फॉर सिमिलर आउटपुट सप्लाई। सिमिलरली लाइक मोटर व्हीकल में था उसी तरह से, लाइक हमने यहाँ पर आज जिनको भी ऑर्डर दिया है फूडिंग के लिए, हमने 500 आदमी के लिए बोला था, अगर उनका जो मेन्यू था उस मेन्यू में वो डेजर्ट्स भी था लेकिन डेजर्ट वो खुद प्रोवाइड नहीं करते, तो वो डेजर्ट के लिए किसी और रेस्टोरेंट को बोलें कि आप मेरे को वो डेजर्ट प्रोवाइड करो, मेरे को वहाँ पे सर्व करना है, तो उसके लिए वो रेस्टोरेंट वाला जो उनसे जो जीएसटी चार्ज करेगा वो उनके लिए सनवैटेबल है खाली उन सब केसेस में सिमिलर। लेकिन ये एक्स्ट्रा बेनिफिट प्रेजेंटली ये जीएसटी में मिलेगा, अभी प्रेजेंट लॉ में ये अलाउड नहीं था। देन मेंबरशिप क्लब और मेंबरशिप ऑफ क्लब, हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर, देन इज रेंट अ कैब, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस एक्सेप्ट स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन, दिस इज अ न्यू इंसर्शन इन द जीएसटी क्लॉज, जीएसटी लॉ। लाइक अगर कोई भी लॉ का, अगर सपोज कीजिए कि गवर्नमेंट का कंडीशन है कि आप अगर जैसे कॉल सेंटर चला रहे हैं तो कॉल सेंटर में आपको 11 बजे के बाद अगर आपका कोई भी लेडी स्टाफ अगर जा रही है तो उनको आपको कैब प्रोवाइड करना पड़ेगा, वो एक अगर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है, तो उस केस में वो भले उनका आउटवर्ड सप्लाई नहीं है, जो मोटर व्हीकल का सर्विस वो लेंगे उस कैब ऑपरेटर से, लेकिन ऊपर जो मैंने चार सर्विस स्पेसिफाई किया तो उसमें उसका इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन तब भी जो कि वो स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है उस चीज का उसको सनवैट अलाउड होगा। या लाइफ इंश्योरेंस, लेबर का इंश्योरेंस कराना पड़ता है, लेबर एक्ट में कंडीशन है कि आपका अगर 100 से ज्यादा लेबर, आपको लेबर इंश्योरेंस कराना पड़ेगा, तो उस केस में भी उसका आपको इंश्योरेंस का सनवैट अलाउ होगा। तो इस तरह से अगर कोई भी स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है तो आपको इन सब चीजों का ITC अलाउ होगा। दिस इज द न्यू इंसर्टेशन फॉर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन। देन ट्रैवल बेनिफिट एक्सटेंडेड टू एम्प्लॉइज, उसका सनवैट नहीं मिलेगा। देन वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सप्लाई फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी अदर देन प्लांट एंड मशीनरी एक्सेप्ट व्हेन यूज्ड फॉर सिमिलर आउटपुट सप्लाई। अगर हम कोई भी चीज में, जैसे अगर फैक्ट्री बना रहे हैं, तो फैक्ट्री अपनी नई फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं, उस फैक्ट्री सेटअप करने के लिए मैं एक एडमिन बिल्डिंग बना रहा हूँ फैक्ट्री के अंदर, वो एडमिन बिल्डिंग बनाने के लिए मेरा जितना भी वर्क, जो मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस ले रहा हूँ अपने कोई भी कॉन्ट्रैक्टर से, वो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस का मेरे को सनवैट अलाउ नहीं होगा, एक्सेप्ट कि जिस कॉन्ट्रैक्टर को मैंने वो कॉन्ट्रैक्ट दिया था बनाने के लिए उसने किसी को सब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, एक पोर्शन को सब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया दूसरे वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर को, तो वो जो वर्क सब कॉन्ट्रैक्टर उस वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर से सर्विस टैक्स या जीएसटी चार्ज करेगा, उस जीएसटी का उसको सनवैट सिर्फ उस वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर को मिले, मेन कॉन्ट्रैक्टर को, बट मैं जो उस वो कॉन्ट्रैक्ट दे रहा हूँ उसको बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करने के लिए, सिविल कंस्ट्रक्शन करने के लिए, तो उसका मेरे को सनवैट इनपुट टैक्स रेट अलाउ नहीं होगा। देन अगेन इज गुड्स एंड सर्विस यूज फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी अदर देन प्लांट एंड मशीनरी ऑन ओन अकाउंट इवन व्हेन यूज फॉर फर्दरेंस ऑफ हिज बिजनेस। लाइक मैंने एक मॉल कंस्ट्रक्शन किया, मॉल बना के मैं वहां पे शॉप सेल नहीं कर रहा हूँ, मैं शॉप रेंट पे दूंगा, मेरे मॉल में 100 तो शॉप्स हैं, वो 100 शॉप मैं उस पर रेंट पे लगाऊंगा, वो बिल्डिंग तो मैं ओनरशिप तो मेरे पास ही, मॉल बिल्डिंग की ओनरशिप तो ट्रांसफर कर नहीं रहा हूँ वहां पर, तो जो कि मैं ओन अकाउंट उसको कंस्ट्रक्शन कराऊंगा उस बिल्डिंग में, तो उससे रिलेटेड जितनी भी मेरे को जीएसटी पेमेंट करना पड़ेगा उस वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में,
उसका वो मेरे आगे की जो भी मैं रेंट चार्ज करूंगा अपने शॉप से उस पर जीएसटी जो लगेगा उसके अगेंस्ट मेरे को इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो कोई भी चीज को ऑन अकाउंट अगर आपका परफॉर्मेंस ऑफ बिजनेस के लिए भी यूज करो बिकॉज दैट बिल्डिंग विल बी यूज फॉर परफॉर्मेंस ऑफ बिजनेस, वहां से मेरे को रेंट इनकम आने वाला है, बट उस रेंट इनकम के अगेंस्ट मेरे को ये सारे चीजों का जीएसटी का इनपुट टैक्स नहीं मिलेगा। ये प्रेजेंट लॉ में भी है बट वो मतलब लॉ में इम्बेडेड नहीं था, लेकिन कुछ सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद ये सिमिलर प्रोविजन अभी भी एप्लीकेबल है। देन गुड्स एंड द सर्विस ऑन विच टैक्स हैज बीन पेड अंडर कंपोजिशन लेवी, सिमिलरली अगर कोई भी कंपोजिट डीलर को अगर हम टैक्स पे करेंगे अगर उससे गुड्स या सर्विस ले रहे हैं, सर्विस पे तो एप्लीकेबल नहीं है, अगर कोई भी गुड्स अगर परचेज कर रहे हैं तो उस पर दिया हुआ टैक्स का हमको इनपुट टैक्स नहीं मिलेगा। गुड्स एंड सर्विसेज यूज फॉर पर्सनल कंजम्पशन, क्लियर था पर्सनल कंजम्पशन का चीजों का नहीं मिलेगा। सिमिलर गुड लॉस स्टोलन डिस्ट्रॉयड रिटर्न ऑफ और डिस्पोज्ड ऑफ बाय वे ऑफ गिफ्ट और फ्री सैंपल्स, उसके अगेंस्ट में भी जितना भी अगर इनपुट टैक्स है अगर वो चीज हम है तो उसमें उसका सनवाइट इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। देन एनी टैक्सेस पेड इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 67, 89 और 90, ये पेनल प्रोविजन है, कहीं भी अगर आपके ऊपर पेनल्टी एप्लीकेबल होता है टैक्स एंड पेनल्टी तो वो जो टैक्स आप जीएसटी पे करेंगे उस जीएसटी का भी आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। देन जो हमने कंस्ट्रक्शन एंड प्लांट एंड मशीनरी का आगे बात किया था उसके डेफिनेशन है जो अभी इसको स्किप कर सकते हैं। Then special circumstances, कि अगर वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं या अगर हम नया रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं उस केस में क्या होगा, जैसा कि सुशील जी ने बताया था कि जब भी जीएसटी का रजिस्ट्रेशन किसको लेना है तब है उसका टाइम लिमिट, जिस दिन भी मेरे ऊपर वो एप्लीकेबल हो गया, लाइक जिस दिन मैंने 20 लाख का टर्नओवर अपना क्रॉस किया उस दिन मेरे ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल हो गया, तो जिस दिन जीएसटी एप्लीकेबल हो गया उस दिन से 30 डेज के अंदर मेरे को रजिस्ट्रेशन अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन 30 डेज के अंदर अप्लाई होना चाहिए। और अगर फिर वो रजिस्ट्रेशन जब मिलेगा तो मेरे को फर्स्ट डे जिस दिन टैक्सेबल हुआ था मेरा आउटपुट सप्लाई उस दिन से लेके अभी तक का सारे चीजों का मेरे को सनवाट मिलेगा। इस चीज का रजिस्ट्रेशन विद इन 30 डेज फ्रॉम बिकमिंग लायबल एंटाइटल्ड टू टेक क्रेडिट ऑफ इनपुट टैक्स इन रिस्पेक्ट ऑफ इनपुट्स हेल्ड इन स्टॉक कंटेंट इन स्टॉक सेमी फिनिश्ड और फिनिश्ड गुड्स ऑन द डे इमीडिएटली प्रीसीडिंग द डेट फ्रॉम विच ही बिकम्स लायबल टू पे टैक्स। फर्स्ट डे जिस दिन वो लायबल हुआ था जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेने के लिए, जिस दिन उसका टैक्स एप्लीकेबल हो गया उस दिन से लेके जब भी उसको रजिस्ट्रेशन ग्रांट हुआ, सपोज 30th डे को उसने रजिस्ट्रेशन अप्लाई किया और उसके 5 या 10 दिन बाद उसको रजिस्ट्रेशन इशू हुआ, तो वो पिछला जिस दिन इशू हुआ उसका पिछला 40 डेज का उसको पूरा सनवाइट मिलेगा, जितने भी उसके पास स्टॉक है या इंटीमीडिएट गुड्स है या फिनिश गुड्स है उससे रिलेटेड जितना भी इनपुट टैक्स क्रेडिट है सब चीजों का उसको सनवाइट मिला होगा। वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ना एप्लीकेबल, मेरे पास सिर्फ 10 लाख का टर्नओवर है या 2 लाख का टर्नओवर है बट मेरे को जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेना है क्योंकि मैं अपना आउटपुट सप्लाई में जीएसटी चार्ज करूंगा, मेरे बायर्स को जीएसटी का बिल चाहिए, तो उसमें जिस दिन मेरे को रजिस्ट्रेशन इश्यू हो रहा है ना कि जिस दिन मैंने अप्लाई किया, जिस दिन मेरे को रजिस्ट्रेशन इश्यू हो रहा है उस दिन मेरे पास जो भी स्टॉक था अपना रॉ मटेरियल का स्टॉक या इंटरमीडिएट गुड या फिनिश गुड उससे रिलेटेड जितने भी इनपुट टैक्स क्रेडिट है वो मेरे को अलाउ किया जाएगा ऑन द डेट ऑफ ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन। देन कॉम्पोजिशन टू नॉर्मल, मैं पहले कॉम्पोजिशन स्कीम में टैक्स दे रहा था, मेरा टर्नओवर 40 लाख था बट नवंबर आते आते फाइनेंशियल ईयर में नवंबर आते आते मेरा टर्नओवर 50 लाख क्रॉस कर गया, तो मेरे को तो नॉर्मल स्कीम के अंदर टैक्स पे करना पड़ेगा अपना ट्रांजेक्शन वैल्यू के जो भी जीएसटी एप्लीकेबल है वो देना पड़ेगा। तो उस केस में उस दिन जिस दिन से मेरा नॉर्मल स्कीम के अंदर मैं चला गया हूँ उस दिन मेरे ऊपर जो भी जीएसटी जितने भी मेरे पास स्टॉक है स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल इंटरमीडिएट गुड्स एंड फाइनल प्रोडक्ट एंड कैपिटल गुड्स जो भी मेरे पास कैपिटल गुड्स है उस दिन मेरे पास वो सब चीजों से रिलेटेड जितना भी इनपुट टैक्स क्रेडिट है सारे चीजों का मेरे को इनपुट टैक्स अलाउ किया जाएगा। कैपिटल गुड्स का जो सनवाइट है वो पूरे परचेज वैल्यू पे डायरेक्टली नहीं अलाउ होगा, उसमें भी मैनर प्रिस्क्राइब करेंगे कि रिड्यूस बाय द परसेंटेज पॉइंट ऑफ यूज, लाइक प्रेजेंटली लॉ में होता है ना एक्साइज में भी है कि 2.5% ऑफ एवरी क्वार्टर वो रिड्यूस करते जाएंगे उसका सनवाइट का, तो अगर हम 4 साल बाद उसका ले रहे हैं तो इफेक्टिवली 40% क्रेडिट छोड़ के बाकी 60% का कैपिटल गुड्स के रिस्पेक्ट में सनवाइट लेंगे, बट वो 2.5% अभी प्रिस्क्राइब नहीं है वो मैनर प्रिस्क्राइब करेंगे आगे चलते हैं। देन एग्जेम्प्ट टू टैक्सेबल, सिमिलरली अगर हम पहले हम एग्जेम्प्ट सप्लाई था उसके बाद टैक्सेबल सप्लाई में अगर आ गए तो जिस दिन हम टैक्सेबल सप्लाई में आके हम रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं तो उसके बाद उस डे अपॉइंटेड डेट से जितना भी हमारे पास स्टॉक रॉ मटेरियल स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल इंटरमीडिएट गुड्स एंड फाइनल प्रोडक्ट जितना भी सबका मिलेगा एंड सिमिलरली ऑफ कैपिटल गुड्स एज रिड्यूस बाय परसेंटेज पॉइंट। Then time limit.
लिमिट जो है, पहले अपने टाइम लिमिट पड़े थे इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने का, जो था रिटर्न फॉर सितंबर मंथ और एनुअल रिटर्न व्हिच अवेज अर्लियर, वो था नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में कि वी आर ए रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन, हम नॉर्मल बिजनेस करते जा रहे हैं, तो उसमें कोई भी इन्वॉइस अगर हमारे पास आया तो इस इन्वॉइस का क्या टाइम लिमिट है सनवैट लेने का, इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने का। बट अब क्या है कि अगर जो हम नया रजिस्ट्रेशन ले रहे थे, हमने पहले उसका जो पढ़ा कि न्यू रजिस्ट्रेशन या वॉलेंट्री या कॉम्पोजिट टू टैक्सेबल या एग्जम टू टैक्सेबल, तो हम जब नया रजिस्ट्रेशन लेते हैं तो उस दिन तो मेरे पास स्टॉक में और बाकी चीजों का इन्वॉइसेस भी है, तो उसमें जो भी एक साल से पुराना अब कोई स्टॉक है मेरे पास, वो स्टॉक मेरे पास दो साल पुराने से पड़ा हुआ, वो मेरा चल ही रहा था, नॉन मूवेबल स्टॉक था, तो मैं तो चाहूंगा उसका भी मैं इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लूं, बट उसमें ये कंडीशन डाल दी कि एक साल से पुराना कोई भी स्टॉक है अगर आपका, तो उसका आपको क्रेडिट अलाउ नहीं होगा। सिमिलरली ये चीज कंडीशन ये ट्रांजिशन में भी लेके आ रहे हैं, तो अगर वैसा किसी का केस होता है तो इट इज एडवाइजेबल एज पॉसिबल कि आप उस रजिस्ट्रेशन लेने से पहले एक बार रोटेट कर लें अपना स्टॉक को, एक बार परचेज सेल कर सकते हैं, तो आप रोटेट करने से उसका आपका क्रेडिट अलाउ हो सकता है। सो ये एक साल का टाइम लिमिट ये नए रजिस्ट्रेशन के लिए है। देन चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन, अगर आप पार्टनरशिप से कंपनी में कन्वर्ट हो रहे हैं या प्रोप्राइटरशिप से पार्टनरशिप में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उस केस में जो भी बिजनेस या आपका बिजनेस टेक ओवर हो रहा है या अमलगमेट हो रहा है, तो जो भी बिजनेस ट्रांसफर होगा तो उसमें जितने भी अनयूटिलाइज क्रेडिट थे सारे उसके साथ ट्रांसफर हो जाए। देन उल्टा, अभी हम पढ़ रहे थे कॉम्पोजिट टू टैक्सेबल या एग्जम टू टैक्सेबल, अब अगर आप टैक्सेबल से कॉम्पोजिट में जाते हो, तो अभी तक तो आप इनपुट टैक्स ही लेते आ रहे थे, अब आप कॉम्पोजिट में जाओगे जिसमें आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट अलाउ नहीं होगा, तो इन दैट केस आपका बुक्स में जितना भी इनपुट टैक्स क्रेडिट आपके पड़े हैं वो सारे तो रिवर्स होंगे, बट आपके पास जो उस दिन जो स्टॉक है, स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, फिनिश्ड गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स, अगर उससे रिलेटेड सनवैट अगर उस बुक्स में अवेलेबल सनवैट से ज्यादा है, तो बुक्स का तो सनवैट रिवर्स करना ही पड़ेगा, प्लस जो बैलेंस सनवैट है आपको वो पे करना पड़ेगा, क्योंकि अब आगे उस सब गुड्स पे आप जीएसटी पे नहीं करने वाले, तो उस सब चीजों का सनवैट आपको रिवर्स करना पड़ेगा। तो अगर आप टैक्सेबल से कॉम्पोजिट एग्जेम्प्ट में कर रहे हैं तो उस तरह से आपको टैक्स जीएसटी रिवर्सल है। देन सप्लाई ऑफ कैपिटल गुड्स और प्लांट एंड मशीनरी, कैपिटल गुड्स मैंने खरीद रखा था, कैपिटलाइज किया था, बट आफ्टर यूज अगर दो साल तीन साल बाद कोई मार्केट से आउटडेटेड हो गया फॉर व्हाटएवर रीजन, अगर आप उसको सेल कर दे रहे, तो इन दैट केस क्रेडिट उसमें रिवर्स करना पड़ेगा। उसमें फॉर्मूला है कैलकुलेट करने का, दो ऑप्शन है, या तो फिर एज रिड्यूस बाय परसेंटेज पॉइंट, जितना सारा आपने यूज किया है तो उसमें क्रेडिट को रिड्यूस करना पड़ेगा बाय प्रिस्क्राइब परसेंटेज पॉइंट्स, और क्रेडिट एप्लीकेबल और टैक्स एप्लीकेबल ऑन द ट्रांजेक्शन वैल्यू विच एवर इज हायर, उसका क्रेडिट आपको रिवर्स करना पड़ेगा उस कैपिटल गुड्स पे। एंड उसमें प्रोविजो है कि प्रोवाइडेड फर्दर दैट द रिफ्रैक्टर ब्रेक्स मोल्ड्स और डाइज जिग्स एंड फिक्चर्स आर सप्लाइड एज स्क्रैप, द टैक्सेबल पर्सन मे पे टैक्स ऑन द ट्रांजेक्शन वैल्यू ऑफ सच गुड्स अंडर सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 15। उस केस में आपको रिवर्सल वो परसेंटेज पॉइंट्स का कैलकुलेशन करने की दरकार नहीं, सीधा ट्रांजेक्शन वैल्यू पे टैक्स पे कर सकते हैं। देन इनपुट सेंट फॉर जॉबर, इसको समराइज कर लेते हैं कि प्रेजेंटली जैसा सिस्टम है काफी सिमिलर ही है कि जॉबर के लिए हम जो भी चीज अगर बेच रहे हैं, कोई भी रॉ मटेरियल अगर प्रिंसिपल मैन्युफैक्चरर जो अपना जॉबर के अगर कुछ भी बेचता है जॉबर का, तो रॉ मटेरियल या गुड्स या सर्विस, तो उसका वो संगठन वो डायरेक्टली भी सेंड कर सकता है, उसका क्रेडिट ये प्रिंसिपल जो है वो ले लेगा, प्रोवाइडेड वो रॉ मटेरियल या जो भी फाइनल प्रोडक्ट बनके वो एक साल के अंदर उसका वापस आना चाहिए या एक साल के अंदर वो रीसेल हो जाए उसके यहाँ से। अगर वो एक साल के अंदर वो वापस नहीं आता या जॉब वर्कर यहाँ से डायरेक्टली रिमूव नहीं होता है, तो मान लिया जाएगा कि जो रॉ मटेरियल उसने सेंड किया था उस जॉब वर्कर को, वो उस दिन सप्लाई था और उस सप्लाई के ऊपर उस दिन से रेट्रोस्पेक्टिव उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। सिमिलरली कैपिटल गुड्स के लिए, अगर हम कोई भी कैपिटल गुड्स को अगर हम जॉब वर्कर के यहाँ बेचते हैं डायरेक्टली या अपने यहाँ से उसके यहाँ बेचते हैं, तो जिस दिन जा रहा है उसके तीन साल के अंदर वो कैपिटल गुड्स वापस आ जाना चाहिए प्रिंसिपल मैन्युफैक्चरर के पास, और अगर नहीं आता तीन साल के अंदर तो मान लिया जाएगा कि जिस दिन उसने सेंड किया था उस दिन वो सप्लाई मान लिया जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी उस डेट से एप्लीकेबल हो जाएगा। सो इट इज पेबल विद इंटरेस्ट। देन इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का प्रोविजन काफी सिमिलर है जो प्रेजेंट लॉ में एप्लीकेबल है, और यहाँ पे बहुत ज्यादा एप्लीकेबल है भी नहीं, तो उसको थोड़ा सा स्किप करते हैं। अब रिटर्न्स, ये अभी तक हमने जो पढ़ा कि इनपुट टैक्स क्रेडिट का ये सिस्टम है, अब उसमें रिटर्न फाइलिंग जो करना है, जैसा कि पहले कहा सुशील जी ने कि हर महीना तीन रिटर्न फाइल करना पड़ेगा,
तीन रिटर्न फाइल करिए प्लस एक तो एनुअल रिटर्न है, तो टोटल मिला के अराउंड 37 रिटर्न फाइल करना है। तो क्या क्या रिटर्न है ये? फर्स्ट कि हमने जो भी ड्यूरिंग द मंथ, सपोज फॉर द मंथ ऑफ जनवरी, उस जनवरी मंथ में हमने जो भी सप्लाई किया, चाहे गुड्स और सर्विस, जो भी हमारे आउटवर्ड सप्लाई था, वो सारे आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स बिफोर 10th ऑफ द सब्सिक्वेंट मंथ, उसके लिए मेरे को GSTR 1 फाइल करना पड़ेगा, जिसमें मेरे को सारे आउटवर्ड सप्लाई के डिटेल्स देने कि मेरा कौन मेरा बायर है, उसका GSTIN नंबर क्या है, उसको मैंने क्या कॉमोडिटीज सेल किया, उसे क्या अमाउंट था, क्या टैक्स था, सारे डिटेल्स लाइन वाइज एंट्री के साथ मेरे को उसको आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स बिफोर 10th ऑफ द सब्सिक्वेंट मंथ फाइल करना है। देन जब आपने आउटवर्ड सप्लाई का फाइल कर दिया, तो उसमें आपने काफी सारे अपने जो भी बायर्स का डिटेल्स आपने भरा उनका रिस्पेक्टिव GSTIN नंबर के साथ, तो ये सारे जो डिटेल्स है रिस्पेक्टिव बायर्स के पास पॉपुलेट होके आ जाएगा उनके पास बिफोर 15। सपोज मैंने अगर किसी से कोई भी चीज परचेज किया था जनवरी मंथ में और उसने मेरे को GST चार्ज करके दिया और उसने अपना रिटर्न में शो कर दिया 10th के पहले कि मैंने XYZ को जिस GSTIN नंबर उसका, उसको मैंने ये कमोडिटी सेल किया था इस वैल्यू का, तो मेरे पास 15th के पहले ये डिटेल आ जाएगा कि इस डीलर ने आपका नाम के साथ शो किया है कि उसने आपको ये अमाउंट का कमोडिटी सेल किया विद सो मच अमाउंट ऑफ GST इन्वॉल्व्ड इन इट। अब मेरे पास 15th तक का टाइम है, 15th ऑफ दैट सब्सिक्वेंट मंथ ओनली, कि 15th तक मैं जो भी मेरे पास डिटेल्स पॉपुलेट होके आए हैं उस डिटेल्स को मैं वेरीफाई करूं और उसमें अगर कोई भी गलती है तो उसको करेक्ट करूं, या कोई भी एंट्री मिसिंग है तो उसको मैं ऐड कर दूं, या कोई अगर एंट्री ज्यादा है तो उसको डिलीट करूं बिफोर 15। तो अगर मेरे को जैसे अगर कोई भी चीज अगर मैंने उसे खरीदा था उनसे 100,000 रुपए में, अब 100,000 रुपए का 12,000 रुपए का टैक्स बनता है, मेरे पास आया लेकिन उन्होंने वहां पे एंट्री करते वक्त 100,000 की जगह गलती से एक जीरो मिसिंग हो गया, वो 10,000 हुआ, अब 10,000 के ऊपर 1,200 वाली लग के मेरे पास टैक्स आया, मैं तो अपने बुक्स में 12,000 का सेंगट था लेकिन यहाँ पे मेरा जो पॉपुलेट होकर डिटेल आया है उसमें सिर्फ 10,000 दिख रहा 1,200 का टैक्स, तो मैं उसको टेक्टिफाई करके वहां पे 100,000 करूंगा और 100,000 करके मैं अपना टैक्स 12,000 का कर दूंगा। तो ये सारे डिटेल्स मेरे को रेक्टिफाई करके बिफोर 15 ये GSTR 2 का स्टेटमेंट मेरे को फाइल करना है। तो फर्स्ट GSTR 1 इज अ स्टेटमेंट ऑफ आउटवर्ड सप्लाई टू बी फाइल्ड बाय नॉन टैक्सेबल पर्सन बिफोर 10th ऑफ द सक्सीडिंग मंथ। इसमें डिटेल्स ऑफ ऑल द आउटवर्ड सप्लाईज शैल इंक्लूड डिटेल्स ऑफ इनवॉइसेस, डेबिट नोट्स, क्रेडिट नोट्स एंड रिवाइज इनवॉइसेस इश्यूड इन रिलेशन टू आउटवर्ड सप्लाईज मेड ड्यूरिंग एनी टैक्स पीरियड, मींस रिस्पेक्टिव मंथ का जितना भी अपना आउटवर्ड सप्लाई है वो सबका डिटेल्स भरना पड़ेगा। जैसे आपने कहा, जैसे सुशील जी ने बताया कि पेमेंट तो हमको रिटर्न देने के पहले ही करना पड़ेगा, रिटर्न देने के पहले ही हम लोग को टैक्स को पे करना पड़ेगा। एज अ सेलर ऑल्सो मैं GSTR 1 के पहले ही जब मैं टैक्स पे कैसे करूंगी, हाउ विल आई नो कि ये GSTR 1 के पहले नहीं पे करना, वो GSTR 3 के पहले पे करना है, जो 20th का टाइम है उसका, वो हम आएंगे आगे उसको, उसके पहले आपको टैक्स पे करना है। अभी हम टैक्स पेमेंट का बात नहीं किए हैं, अभी खाली आपको ऑफर सप्लाई का डिटेल्स भरना है बाय 10। अच्छा, जो आप 2 में ऐसा बता रहे हैं कि अगर मेरा सप्लायर पेमेंट जितना करेगा उसके हिसाब से 2 मेरे को रिटर्न में भरना है। पेमेंट नहीं, जो डिटेल्स वो अपना डिटेल्स भरा है उसके हिसाब से मैं उसका अपना वैलिडेट करूंगा कि उसने सही डिटेल्स भरा है कि नहीं। और सपोज कीजिए उसने एक पर्टिकुलर बिल उसने भरा ही नहीं, आप अपना ऐड करेंगे उसमें, मैंने वही कहा ना अभी हम आगे आ रहे हैं, आप जो भी अगर एंट्री कोई मिसिंग है तो आप उसको ऐड कर सकते हो। सो फर्स्ट वी हैव टू फाइल GSTR 1 व्हिच इज अ स्टेटमेंट ऑफ ऑल द आउटवर्ड सप्लाईज, बिफोर दिस यू आर नॉट लायबल टू पे टैक्स बाय दैट टाइम, यू हैव टू ओनली फिल द डिटेल्स ऑफ ऑल द आउटवर्ड सप्लाईज। Then GSTR 2, your service recipient or you are also service or receiver of goods or service, you have to fill the details of all the inward supplies. Since आपके पास जो details populate होके आएंगी वो आपको verify करना है, then you shall verify, validate, modify or delete the details and may also include details. See, if you see that there is any error in filling the details, like as I mentioned that here instead of 1 lakh he has entered only 10,000, then you can correct it as 1 lakh. Or any bill of 1 lakh is missing, then you can include that. Or if you see that any person has by mistake given that and fill the details in your name, like presently it happens with TDS 26 years, many a time we find that instead of your PAN number, the person has filled the PAN number of any other person. Then the credit of that TDS goes to that respective PAN number. So in that case, if any supplier, instead of filling other's GSTN number, he has filled your GSTN number, then that detail will be populated in your
inward statement. In that case, you have to delete that entry. So similarly, you have to do that respective modifications and file that statement before 15th of subsequent month. So first before 10th, you have to file the details of statement of outward supply. Then before 15th, you have to file the details of inward supply. Then when after filing of those details of inward supply, the outward supplier shall get the details back by 17th. That with respective modifications and corrections. Like I said that he had filled 10,000 rupees. But by 17th, he will get back the details that this bill number which you had entered 10,000, it has been corrected to 1 lakh. Whether you accept it or reject it. So he has to do the respective accept or reject thing. And after that, it will be finally uploaded to the system. Then after that, when you have evaluated all the, you the seller, supplier and the receiver has evaluated all the supplies and GST involved, then by 20th, you have to file the return, GSTR3. That GSTR3 has to be filed before 20th of the subsequent one, after payment of all the taxes, means the last date for payment of the tax is 20th. In GSTR3, you have to file all the details of your all the output supply, inward supply, how much GST or SNVAT input tax rate you have taken, and how much you are paying by cash, and after filling all the details, you have to upload that return by 20th. So these are the main three returns, or we can say that first two are basically a statement, like presently also you are doing with VAT, though it is all consolidated in one return, but now they are split in three different dates in GST. So after filing of GSTR3, the return is finally filed for that month. These are for normal taxable person. For the normal taxable person, means the person other than input service distributor, non-resident taxable person, composition levy dealer, or dealer who is liable to pay tax as TDS or TCS. Means other than this 5 specified person, it is applicable for other normal taxable person. Then these are the means all the other persons which I had mentioned. For composition levy, they have to file a quarterly return. Because they are small dealers, so they have to file a quarterly return by 18th of the subsequent month of that quarter. Then for non-resident taxable person, GSTR 5, monthly, 20th, final date is 20th of succeeding month. Then input service distributor, GSTR 6, which is to file monthly by 13th of succeeding month. Then for TDS return is GSTR 7, which is to be filed monthly again. Both TDS and TCS has to be filed monthly by 10th of the subsequent month. For TDS it is GSTR 7 and for TCS it is GSTR 8. Then after all these normal returns, these are the other returns like nil return. Means you have to be a normal taxable person. If you are a normal taxable person or a composite levy dealer, then even though you do not have any turnover, your turnover is nil during the months, still you have to file a nil return. This is a specific clause inserted. The nil return has to be filed even if the turnover is nil. Then first return, like newly registered person who has filed for a registration within 30 days of becoming taxable, and after that he is granted a registration after few days. So in that case, the first return which will be filed by him has to contain all the details from the day he became taxable. It shall contain all